आइए देखते हैं कि फिल्मों में साउंड इफेक्ट्स कैसे लगाए जाते हैं। सबसे पहले आपने फिल्मों में हेलीकॉप्टर की आवाज तो जरूर सुनी होगी, जो कि फैन और बैलून की मदद से कुछ इस तरह से रिकॉर्ड की जाती है। नेक्स्ट आपने फिल्मों में ट्रेन की आवाज तो जरूर सुनी होगी, जो कि तराजू की मदद से कुछ इस तरह से रिकॉर्ड की जाती है। अब नंबर 1 को जानने से पहले आप लोग इस शॉट को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। दोस्तों आपने फिल्मों में पैरों से चलने की आवाज तो कई बार सुनी होगी, जो कि लकड़ी की चेयर से कुछ इस तरह से रिकॉर्ड की जाती है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो हमें कमेंट करके जरूर बताएं।